आज का साइफर कोड क्या है यार, आज मैं आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पे क्लिक करके आप उन्हें 3 दफ़ा यहाँ पे क्लिक कर लेना है। जैसे आप टैब पे क्लिक करेंगे ना, तो यहाँ पे देखें ये रहता है, यानी कि क्या कहते हैं, रेड हो जाएगा। उसके बाद करना है, यहाँ पे आपको डेली साइफर शो होगा। उसके बाद क्या करना है, आपने यहाँ पे अपने मरतबा टैप करना है, देन सॉरी क्या करना है, टैप करना है। उसके बाद यूँ देन अगैन यहाँ पे देखें, ओके W हो गया। आप जो अगैन यहाँ पे टैप करना है एंड लॉन्ग प्रेस करना है, ओके हो गया। एंड अगैन क्या करना है, यहाँ पे टैप करना है, डैश करना है, टैप करना है, टैप करना है, ओके। अगैन क्या करना है आप लोगों ने, अगैन अनटैप देन ओके, अगैन सेम करना है, ठीक है। अगैन आपने बूम, अगैन जो है वो है टी लॉन्ग प्रेस करना है, डन। Don't forget to like, subscribe, comment please, and join our WhatsApp group, link in description. Thank you so much. Subscribe to my channel. Thank you so much guys. Love you.